लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे, क्या प्रेगनेंसी में खांसी के कारण ब्लीडिंग हो सकती है। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं की इम्यूनिटी तुलनात्मक रूप से काफ़ी कमज़ोर हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उनके शरीर में एक भ्रूण का विकास हो रहा होता है। ऐसे में उनके शरीर में कई तरह के हार्मोनल बदलाव भी होते हैं। यही कारण है कि मौसम बदलते ही या प्रदूषण का स्तर बढ़ते ही गर्भवती महिलाओं के स्वास्थ्य पर बुरा असर पड़ने लगता है। विशेषकर मौजूदा समय की बात करें तो इन दिनों मौसम में तेजी से बदलाव देखने को मिल रहा है। इन दिनों प्रेग्नेंट महिलाओं के खांसी जुकाम होना सामान्य हो जाता है। सवाल यह है कि प्रेगनेंसी के दौरान खांसी के कारण ब्लीडिंग हो सकती है। क्या इस स्थिति को सामान्य समझा जा सकता है या ये किसी गंभीर बीमारी की ओर इशारा करता है। क्या प्रेगनेंसी में खांसी के कारण ब्लीडिंग हो सकती है? तो आइए जानिए। बदलते मौसम में प्रेगनेंसी के दौरान खांसी या खांसते हुए बलगम निकलना सामान्य है। इसको लेकर के गर्भवती महिला को ज़्यादा चिंतित होने की जरूरत नहीं है। ऐसे में प्रेगनेंसी के दौरान महिलाओं को दवा खाने से मना किया जाता है, इसलिए उन्हें घरेलू उपायों की मदद से अपनी खांसी का इलाज करना चाहिए। जहाँ तक सवाल इस बात का है कि क्या खांसी के कारण ब्लीडिंग हो सकती है, तो मेरा ऐसा मानना है कि खांसी के कारण ब्लीडिंग नहीं होती है और ना ही ऐसा होना सामान्य है। हाँ, प्रेगनेंसी में खांसी की वजह से स्पॉटिंग हो सकती है। हालांकि इसके कई कारण जिम्मेदार हो सकते हैं, जैसे अगर किसी महिला ने यौन संबंध बनाया है या मल त्यागने के दौरान काफ़ी दबाव बनाया है, तो इस स्थिति में स्पॉटिंग देखी जा सकती है। इसके अलावा महिलाओं को खांसते हुए बलगम के साथ खून आने की शिकायत भी हो सकती है। ऐसा होना सामान्य नहीं होता है। ऐसा किसी गंभीर बीमारी जैसे कैंसर के कारण। बहरहाल, प्रेगनेंसी के दौरान अगर महिला को ब्लीडिंग या खांसते हुए मुंह से खून आने लगे तो उन्हें ऐसी स्थिति में गर्भवती महिला को तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। कोई भी हालत में आपको ढील नहीं देनी है। प्रेगनेंसी में ब्लीडिंग के कारण प्री एक्लम्पेसिया, अगर महिला को खांसते हुए ब्लीडिंग होने लगे तो इसका एक प्री एक्लम्पेसिया हो सकता है। ध्यान रखें कि प्री एक्लम्पेसिया एक गंभीर मेडिकल कंडीशन है। ये प्रेगनेंसी के दौरान इमरजेंसी के बाद प्रेगनेंसी के दौरान और प्रेगनेंसी के बाद भी हो सकती है। इस समस्या होने पर हाई ब्लड प्रेशर हो सकता है और यूरिन में प्रोटीन की मात्रा बढ़ सकती है। आपको बता दें कि प्रीक्लैम्पेसिया के कारण गर्भवती महिला और गर्भ में पल रहे शिशु के हेल्थ पर बुरा असर पड़ता है। प्लेसेंटा प्रीविया। प्लेसेंटा प्रीविया प्रेगनेंसी के आखिरी दिनों में होने वाली समस्या है। इस समस्या के होने पर प्लेसेंटा गर्भाशय ग्रीवा को ढक लेता है। नतीजन प्रेगनेंसी के दौरान काफ़ी ब्लीडिंग होने लगती है या डिलीवरी के बाद काफ़ी खून बह जाता है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद।